अफसोस करोगे कि काश आपको ये 3 ट्रिक्स पहले पता लग जाती। नंबर 1, आपने किस तरह की किसी भी वायर का टुकड़ा लेकर इसे ऊपर से छील लेना और इसे नीचे और ऊपर दोनों साइड से इस तरह से मोड़ लेना। टीवी का रिमोट लेके इसके पीछे वाला ढक्कन खोलकर जहां पर सेल डलता है वहां पर एक सेल की जगह इस तार के टुकड़े को डाल देना। ट्राई करके देखना, बिना सेल की आपका रिमोट बहुत अच्छे से काम करेगा। नंबर 2, एक टिक टैक की खाली डब्बी लेकर इसे ऊपर से इस तरह से काट लेना और इसके ढक्कन को निकाल लेना और एक इस तरह की डबल साइडेड टेप लेकर इसे टिक टैक की डब्बी पर चिपका लेना और आप इसे दीवार पर चिपकाकर कुछ इस तरह से यूज कर सकते हो। नंबर 3, एक प्लास्टिक का छोटा टुकड़ा लेकर इस पर ग्लू लगाकर एक लंबी लकड़ी को इस पर चिपका लेना और एक कोल्ड ड्रिंक की बोतल का ढक्कन लेकर इस पर चाकू की मदद से दोनों साइड पे इस तरह से 2 कट लगा लेने और इस ढक्कन को उल्टी साइड से डंडी के ऊपर चिपका लेना और आप इसे बिना किसी परेशानी के वायर्स को आपस में जोड़ने के लिए यूज कर सकते हो।